Hello everyone, so in this video we will discuss about the avian influenza, also known as the foul play. So without any further ado, let's get started. Basically, the avian influenza is also known as the foul play. The avian influenza viruses infect the domestic poultry birds and the wild birds. This highly pathogenic form of the disease has historically been called as foul plague. So, देखो भाई, अब हम लोग बात करेंगे अबाउट द एवियन इन्फ्लुएंजा, जिसको हम फाउल प्लेग के नाम से भी जानते हैं. द एवियन इन्फ्लुएंजा वायरसेस इन्फेक्ट द डोमेस्टिक पोल्ट्री एंड वाइल्ड बर्ड्स. सिंपली ये जो एवियन इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन है, इसका कॉजेटिव एजेंट होता है एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस, जो कि डोमेस्टिक पोल्ट्री और वाइल्ड बर्ड्स को भी इन्फेक्ट करता है. ठीक है, so after that, this highly pathogenic form of the disease has historically been called as foul plague. अब देखो, ये जो avian influenza virus है, इसके दो form होते हैं. एक होता है हमारा low pathogenic form और एक होता है हमारा highly pathogenic form. ठीक है, अगर low pathogenic form किसी भी domestic poultry और wild bird को infect करता है, तब वहाँ पे avian influenza की condition develop नहीं होगी, इतना ज़्यादा clinical manifestation नहीं होगा उस virus का. ठीक है, लेकिन अगर एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस का हाईली पैथोजेनिक फॉर्म किसी भी डोमेस्टिक पोल्ट्री और वाइल्ड बर्ड को इन्फेक्ट करता है, तो वहां पे एवियन इन्फ्लुएंजा की कंडीशन डेवलप हो जाएगी, जिसको हम काफी पुराने समय से फाउल प्लेग के नाम से भी जानते हैं. ठीक है, नाउ मूविंग ऑन, वी विल डिस्कस अबाउट द एटियोलॉजी. सो सिंपली इट इज कॉज्ड बाय द टाइप ए इन्फ्लुएंजा व्हिच हैव टू टाइप्स, द वायरसेस ऑफ द लो वायरुलेंस लो पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा, दैट इज LPAI. The next subtype is the viruses of high virulence capable of causing severe disease in the poultry and cause 100% mortality, and it is highly pathogenic avian influenza, that is HPAI. The avian influenza virus is an enveloped RNA virus having 8 segments of the single-stranded RNA, negative sense virus, and it is roughly spherical or the filamentous particles of about 80 to 120 nanometer in diameter matrix surrounding the genome complex, and it is enveloped and it is covered with the two different surface projections. So dekho bhai, ab hum log baat karenge about the etiology of the avian influenza infection. So simply it is caused by the type A influenza virus. It is having two subtypes, viruses of low virulence, that is low pathogenic avian influenza, and viruses of the high virulence capable of causing severe disease in the poultry and causing the 100% mortality, that is highly pathogenic avian influenza. अब देखो, ये जो avian influenza infection है, इसका causative agent होता है type A influenza virus, जिसके पास दो subtype होते हैं. पहला subtype होता है low virulency का और दूसरा subtype होता है high virulency का. इसका मतलब क्या हुआ, अगर type A influenza virus का लो वायरुलेंस वाला सब टाइप किसी भी पोल्ट्री बर्ड्स या वाइल्ड बर्ड को इन्फेक्ट करता है, तो वहां पे इतना ज्यादा क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन नहीं होगा वायरस का. इसलिए हम लो वायरुलेंस वाले सब टाइप को लो पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा के नाम से भी जानते हैं, और इसकी शॉर्ट फॉर्म है LPAI. ठीक है, एंड अगर टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरस का हाई वायरुलेंस वाला सब टाइप किसी भी पोल्ट्री बर्ड या वाइल्ड बर्ड्स को इन्फेक्ट करता है, तो वहां पे सीवियर डिजीज डेवलप हो जाएगी, जिसकी वजह से वहां पे 100% मॉर्टेलिटी रेट होगा, एंड इसलिए हम इस पर्टिकुलर सब टाइप के हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा के नाम से भी जानते हैं, दैट इज HPAI. ठीक है, after that the avian influenza virus is enveloped RNA virus, 8 segment of single stranded RNA, negative sense virus, roughly spherical or the filamentous particle, diameter of 80 to 120 nanometer, and the matrix surrounding the genome complex is enveloped and it is covered with the two different surface projections. अब देखो, अभी जो avian influenza virus है, ये एक तरीके का enveloped RNA virus है. ठीक है, जिसके पास 8 segment होते हैं और single stranded RNA होता है negative sense type में. ठीक है, इसके शेप की अगर मैं बात करूं, तो इट इज रफरी स्फेरिकल और द फिलामेंटस पार्टिकल, जिसका साइज होता है अबाउट 80 टू 120 नैनोमीटर, और इसका जो जीनोम कॉम्प्लेक्स होता है, इट इज एनवलप्ड एंड सराउंडेड बाय द मैट्रिक्स, और इसके चारों तरफ दो सरफेस प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, मूविंग ऑन, इन द एटियोलॉजी ऑफ द एवियन इन्फ्लुएंजा इन्फेक्शन, द सरफेस स्पाइक्स आर द ग्लाइकोप्रोटीन एंड ऑफ टू डिफरेंट शेप्स. First one is heme agglutinin, that is HA, and second one is the neuraminidase, that is NA.
The heme agglutinin is a rod-shaped trimer. It means it is made up of three different structural subunits responsible for the attachment of the virion to the cell surface receptor, that is CIL oligosaccharides, and it is responsible for the heme agglutinating activity of the virus. The antibodies against the heme agglutinin are very important in the neutralization of the virus and the protection against the infection. So, देखो भाई, हम लोग बात कर रहे थे about the etiology of the avian influenza infection, and मैंने आपको बताया था कि avian influenza का causative agent होता है type A influenza virus, जिसके पास दो subtypes होते हैं. पहला subtype होता है LPAI, that is low pathogenic avian influenza, and दूसरा subtype होता है HPAI, that is high pathogenic avian influenza. साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि जो एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस है, ये एक आरएनए वायरस है, ठीक है, जिसके पास 8 सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है. साथ ही साथ ये नेगेटिव सेंस टाइप होता है इसका, और इसके चारों तरफ क्या होते हैं, दो तरीके के सरफेस प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है. मूविंग ऑन, द सरफेस स्पाइक्स आर ग्लाइकोप्रोटीन एंड आर ऑफ टू डिफरेंट शेप्स. फर्स्ट वन इज हीम एग्लुटिनिन एंड सेकंड वन इज न्यूराएमिनिटेस. अब बेसिकली ये जो सरफेस प्रोजेक्शंस होते हैं ना, ये ग्लाइकोप्रोटीन के बने हुए होते हैं, और इनके पास दो डिफरेंट शेप होती है. पहली शेप होती है हीम एग्लुटिनिन और दूसरी शेप होती है न्यूराएमिनिटेस, ठीक है. सो नाउ मूविंग ऑन, द हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक, इट इज अ रॉड शेप प्राइमर, हेंस इट इज मेड अप ऑफ थ्री स्ट्रक्चरल सब यूनिट्स. बेसिकली ये जो HA और हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक होता है, इसका शेप होता है रॉड शेप प्राइमर. इसका मतलब क्या हुआ, ये तीन स्ट्रक्चरल सब यूनिट से मिलकर बना हुआ होता है, ठीक है. इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द अटैचमेंट ऑफ द विरियन टू द सेल सरफेस पार्ट रिसेप्टर्स, दैट इज CIL ऑलिगोसैकेराइड, एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द हीम एग्लुटिनेटिंग एक्टिविटी ऑफ द वायरस. अब देखो, ये जो बेसिकली हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक है, ये क्या करता है, जो वायरस है उसको जाके अटैच करवाता है विद द सेल सरफेस रिसेप्टर, जिसका नाम है CIL ऑलिगोसैकेराइड. अब जब हमारा हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक सेल सरफेस रिसेप्टर से जाके अटैच हो जाएगा, देन द वायरस विल स्टार्ट द हीम एग्लुटिनेटिंग एक्टिविटी. इसका मतलब क्या है, ये जाके होस्ट सेल में RBC को एग्लुटिनेट करने लगेगा. देखो क्या बताया मैंने सिंपली, कि मान लो हमारे पास कोई पोल्ट्री बर्ड है, ठीक है, यहाँ पे इसके सेल सरफेस पे क्या प्रेजेंट है, रिसेप्टर्स प्रेजेंट है, कौन से, CIL ऑलिगोसैकेराइड्स. अब ये जो हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक है, ये आके इनके साथ जाके अटैच हो जाता है. जब ये इसके साथ जाके अटैच हो जाएगा, तो सिंपली वायरस अपनी हीम एग्लुटिनेटिंग प्रॉपर्टी को स्टार्ट कर देगा, एक्टिव कर देगा. इसका मतलब क्या हुआ, अब ये होस्ट सेल में वायरस घुस के RBCs का एग्लुटिनेशन शुरू कर देगा, ठीक है, यहां तक बात क्लियर है. After that, the antibodies against the HA are very important in neutralization of virus and the protection against the infection. किसी भी पोल्ट्री या वाइल्ड बर्ड में अगर हीम एग्लुटिनेटिंग एक्टिविटी शुरू हो गई ऑफ द वायरस बिकॉज ऑफ द हीम एग्लुटिनिन सरफेस स्पाइक, तब एंटीबॉडीज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है फॉर द न्यूट्रलाइजेशन ऑफ द वायरस एंड प्रोटेक्शन अगेंस्ट द इन्फेक्शन फॉर द बर्ड. क्योंकि अगर यहाँ पे एंटीबॉडीज प्रिपेयर नहीं होगी इन दैट पर्टिकुलर इन्फेक्टेड पोल्ट्री और द वाइल्ड बर्ड, तब क्या होगा, आरबीसी कोगुलेट करने लगेगा एग्लुटिनेटिंग एक्टिविटी की वजह से, और फिर क्या होगा, उस पर्टिकुलर बर्ड की डेथ हो जाएगी, ठीक है. मूविंग ऑन, द न्यूराएमिनिटेस इज अ मशरूम शेप टेट्रामर मेड अप ऑफ 4 सब यूनिट्स. The neuraminidase enzyme activity is responsible for the release of the new virus from the cell by its action on the neuraminidic acid in the receptors. Antibodies to the neuraminidase are also important in the protection by restricting the spread of the virus from the infected cells. So, देखो भाई, अब हम लोग बात करेंगे about the next type of the surface spike, and it is neuraminidase, which is a mushroom-shaped tetramer made up of 4 subunits. अब देखो, पहला surface spike था हमारे पास hemagglutinin, जिसका shape था rod-shaped trimer. इसका मतलब ये 3 subunits से बना हुआ था. अब ये जो neuraminidase surface spike है, ये एक mushroom-shaped tetramer है. इसका मतलब ये 4 subunits से बना हुआ है, ठीक है.
So after that, the neuraminidase enzyme activity is responsible for the release of the new virus from the cell by its action on the neuraminidic acid in the receptor. Simply, ये जो neuraminidase surface spike है, ये neuraminidase enzyme को produce करता है, जो कि neuraminidic acid, जो कि receptor में present है, उसपे जाके act करता है, जिसकी वजह से infected cell से new viruses release होते हैं, ठीक है? After that, the antibodies to the neuraminidase surface spikes are also important in the protection by restricting the spread of the virus from the infected cell. Simply, ये जो neuraminidase है, इसके खिलाफ किसी भी poultry bird में और wild bird में antibodies का production बहुत ज़्यादा important होता है, because antibodies will prevent the spread of the virus from the infected cell. ठीक है? So now moving on, we will discuss about the classification of the type A avian influenza virus based upon the hemagglutinin and the neuraminidase. So simply, the type A avian influenza viruses are divided into the subtypes according to the antigenic nature of the hemagglutinin and the neuraminidase surface spikes. The typing is done using a group of the anti-sera specific for the different subtypes. At present, there are about 18 distinct separate hemagglutinins and 11 distinct neuraminidase. Each virus possesses one HA, one NA, and most of the subtypes are isolated from the birds. So, देखो भाई, अब हम लोग बात करेंगे about the classification of the type A avian influenza virus based upon the hemagglutinin and the neuraminidase. So, simply the type A avian influenza viruses are divided into the different subtypes according to the antigenic nature of the HA and NA. अब देखो, ये जो टाइप ए एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस है, दैट इज द कॉजेटिव एजेंट ऑफ द एवियन इन्फ्लुएंजा, इसको हमने डिफरेंट डिफरेंट सब टाइप्स में डिवाइड कर रखा है ऑन द बेसिस ऑफ द इम्यून रिस्पॉन्सेज और एंटीजेनिक नेचर ऑफ द एच ए एंड एन ए, कि एच ए और एन ए किस तरीके के इम्यून रिस्पॉन्सेज को जनरेट करेंगे, उसके बेसिस पे हमने टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरसेस को सब टाइप्स में डिवाइड करा, ठीक है? So after that, the typing is done using the group of the anti-sera that is specific for the different subtypes. अब देखो, ये जो type A avian influenza virus है, इसको हमने different subtypes में divide करा, isn't it? With the help of anti-sera that is specific for the different subtypes. Simply हम क्या करते हैं, blood serum containing different antibodies, उसको हम inject करते हैं in the different cases of the disease, और फिर इस antibody के एक्शन की स्टडी करी जाती है कि वेदर इट इज प्रोटेक्टिव और नॉट, और उसी के बेसिस पे हमने टाइप ए एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस को डिफरेंट डिफरेंट सब टाइप्स में क्लासिफाई करा, ठीक है? मूविंग ऑन, एट प्रेजेंट देयर आर अबाउट 18 डिस्टिंक्ट हीमोग्लोटिनिंस एंड 11 डिस्टिंक्ट न्यूराएमिनिडेज. सिंपली प्रेजेंट में अभी हमारे पास 18 डिफरेंट हीमोग्लोटिनिन सब टाइप्स है और 11 डिस्टिंक्ट न्यूराएमिनिडेज के सब टाइप्स अवेलेबल है फॉर द टाइप ए एवियन इन्फ्लुएंजा वायरसेस, ठीक है? So after that, each virus possesses one HA and one NA and most of the subtypes are isolated from the birds. Simply, ये जो influenza family के viruses हैं, उनके हर एक virus में एक hemagglutinin और एक neuraminidase पाया जाता है, और जो most of the subtypes हैं for the type A avian influenza virus, that are isolated from the birds, ठीक है? So that's all for this video. We will meet very soon in the next one.